નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યા શાળામાં ધોરણ આઠની જે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે આપણી ચેનલ ઉપર આ નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના બધા જ વિષયના બધા જ પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો પ્લસ પીડીએફ બંને મૂકવામાં આવે છે જેની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર મળી જશે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂઆત કરીએ ધોરણ આઠની નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના ભાગ નંબર ચારના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર છ ભરત તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું તેમની સ્વ અધ્યયન પોસ્ટર પણ અહીં આપેલ છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો અહીં તમને તેમનો સારાંશ પણ આપી દીધેલો છે જોઈએ પ્રશ્ન એક વાક્ય મેં પ્રશ્ન કે ઉત્તર કે નંબર એક તપસ્વીની બાળક કો ક્યાં લાલચ દેતી હૈ તપસ્વીની બાળક કો ખિલોની કી લાલચ દેતી હૈ નંબર બે દૃષ્યાંત ભા ભરત કે किन गुणों को देखकर आनंदित हो रहे थे तो दुष्यंत भरत के निडरता, प्रसन्नता और साहस गुणों को देखकर आनंदित हो रहे थे नंबर दुष्यंत को किस बात का संदेह था दुष्यंत को इस बात का संदेह था कि भरत कहीं उन्हीं का पुत्र तो नहीं नंबर चार भरत की सूरत किससे बहुत मिलती थी भरत की दुष्यंत से मिलती थी। नंबर ने बालक सर्वदमन को कौन सा खिलौना दिया तपस्विनी ने बालक सर्वदमन को मिट्टी का मोर दिया प्रश्न एक ब निम्नलिखित वाक्य कौन किससे कहता है लिखिए। नंबर एक अरे सिंह तू मुंह खोल में तेरे दांत गिनूंगा यह वाक्य बालक भरत सिंह के बच्चे से कहता है नंबर पहली तपस्वी बालक भरत से कहती है नंबर तरन सत्य है इसके काम ही ऐसे साहस के है यह ऋषिकुमार नहीं जान पड़ता यह वाक्य दृश्यंत दूसरी तपस्विनी से कहते हैं नंबर चार अरे अरे मत उठाओ इसे मत छूना यह वाक्य पहली तपस्विनी दुष्यंत से कहती है नंबर पाँच घबराओ मत जब यह नाहर से खेल रहा था तब इसके हाथ से गिर गया था सो वह पड़ा है यह वाक्य दुष्यंत पहली तपस्विनी से कहता है प्रश्न एक शब्द समूह के लिए एक शब्द लिखिए नंबर एक जिसे कोई डर न हो निडर नंबर बे पत्तों से बनी कुटिया पर्ण कुटी नंबर तरण तपस्या करने वाला तपस्वी नंबर चार जो कभी पराजित न हो अपराजित नंबर पाँच सबका दमन करने वाला सर्वदमन नंबर छः समुद्र तक पृथ्वी को जीतने वाला चक्रवर्ती नंबर सात बड़े भाग्य वाला बड़भागी नंबर आठ जिसने अपने इंद्रियों को जीता है जितेंद्रिय नंबर नौ शादीशुदा स्त्री विवाहिक नंबर दस मन की कामना मनोकामना प्रश्न बे अ दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक ऋषियों ने बालक का नाम सर्वदमन क्यों रखा बालक वन के पशुओं के बच्चों के साथ निडर होकर खेलता था इसके इसी साहसी और निर्भीक स्वभाव के कारण ऋषियों ने उसका नाम सर्वदमन रखा था नंबर बी दुष्यंत बालक के प्रति क्यों आकृष्ट हो रहे थे बालक स्वस्थ सुंदर निर्भीक तथा हठीला था उसकी इन्हीं विशेषताओं पर मुग्ध होकर दुष्यंत उसके प्रति आकृष्ट हो रहे नंबर तर दुष्यंत ने पूर्ववंशीय जीवन की कौन सी दो रीतियाँ बताई दुष्यंत ने पूर्ववंशीय जीवन की ये दो रीतियाँ बताई नंबर वन वे युवावस्था में महलों में रहकर पृथ्वी की रक्षा और पालन करते हैं नंबर बे वृद्धावस्था में वे तपस्वियों के आश्रम में वृक्षों के नीचे कुटी बनाकर रहते हैं नंबर चार बालक को देखकर दुष्यंत क्या सोचता है बालक को देखकर दुष्यंत सोचता है कि वह बालक अवश्य किसी तेजस्वी वीर का पुत्र है जब इन्हें इतना सुख होता है तो जिस भाग्यवान का यह बेटा है इस उसे कितना सुख होगा नंबर पाँच भरत एकांकी में आपको कौन सा पात्र सबसे अच्छा लगा भारत एकांकी में मुझे सर्वदमन का पात्र सबसे अच्छा लगा क्योंकि सर्वदमन सुंदर, स्वस्थ और आकर्षक बालक है। उसका मुख अग्नि के समान दमक रहा है। उसका साहसी और निर्भय स्वभाव देखकर आश्चर्य होता है। इसके हाथ में चक्रवर्ती सम्राट के लक्षण हैं। उसे खिलौनों खिलौनों से स्वाभाविक लगाव है। प्रश्न 2 ब टिप्पणी लिखिए बालक सर्व की विशेषता है અહીં બાલક કી વિશેષતા અહીં તમને આપેલી છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો અને તમારા પુસ્તકની અંદર તમે સારા અક્ષરે લખી શકો છો વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ત્રણથી આઠની નવી વિશ્વ અધ્યયન પરથી આવી ચૂકી છે બે હજાર ચોવીસ પચીસ જે બધા જ ભાગના તમામ વિષયના સોલ્યુશનની તમે પીડીએફ અને બુક મેળવી શકો છો બુક મેળવવા માટે આ કોન્ટેક નંબર ઉપર કોન્ટેક કરી શકો છો અને પીડીએફ આપણી ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ જે એપ્લિકેશન પરથી તમે મેળવી શકો છો प्रश्न नंबर त्राम निम्नलिखित परिच्छेद को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही विकल्प चुनकर चौरस बॉक्स में खरा का निशान कीजिए तो ही तमने आपे लो ते पर तमारे प्रश्नों जवाब नंबर एक नदियों की तुलना किससे किस के साथ की गई है मानव शरीर की धमनियों नंबर बे चूहुमुखी का अर्थ होता है चारों ओर का नंबर तर शब्दार्थ की गलत जोड़ पहचानिए निर्मलता मलिनता नंबर चार हमें नदियों की सुरक्षा करनी चाहिए इस विधान से सुसंगत न हो ऐसा विकल्प चुनिए उसका पानी पशुओं को नहा नहलाने के लिए उपयोग में आता है नंबर पाँच परिच्छेद का उचित शीर्षक कौन सा है नदी की उपयोगिता प्रश्न नंबर 4 निम्नलिखित परिचयद को पढ़कर पूछे गए प्रश्न के उत्तर लिखिए इन्हीं परिचयद वाचिए नीचे આપેલા પ્રશ્નોના જવાબ લખવાના છે નંબર 1 બાપુની દ્રષ્ટિ સે શું કરના મહાપાપ હે બચ્ચો કો પીટના બાપુની દ્રષ્ટિ મે એક મહાપાપ હે નંબર 2 બાપુ બચ્ચો કે સુધાર સુધાર કે લિયે કોનસા માર્ગ બતાતે હે બાપુ બચ્ચો કે સુધાર કે લિયે બચ્ચો કે galtiyon ko उन्हें प्रेम से समझा देना चाहिए ऐसा मार्ग बताते हैं। नंबर बापू के मतानुसार बच्चे किसके अधिकारी है? क्यों? बापू के मतानुसार बच्चे स्वर्ग के अधिकारी है क्योंकि बच्चे निर्दोष हुआ करते हैं। नंबर चार बापू बच्चों के अवगुणों के लिए किसको दोषी ठहराते हैं क्यों बापू बच्चों के अवगुणों के लिए उनके आसपास रहने वाले व्यक्ति को दोषी ठहराते हैं क्योंकि बच्चे जो सीखता है वो अपने आसपास के वातावरण से सीखता है नंबर पांच परिच्छेद का उचित शीर्षक दीजिए बच्चों के प्रति विचार प्रश्न नंबर पांच

નંબર ત્રણ માં વગેરે નંબર ચારમાં નિઃસ્વાર્થ નંબર આશીર્વાદ પ્રશ્ન બ ઉદાહરણ કે અનુસાર સાર્થક શબ્દ છે તે રીતના નંબર બે પ્રધાનમંત્રી તો પ્રધાન મંત્રી મંત્ર ધાન નંબર ત્રણ મહાસાગર સાગર મહા મગર અને સહારા નંબર ચાર બંદરગાહ बंदर दरगाह दर ने नंबर पांच कार्य कुशलता कुशल, कार, कर, कुशलता सही शब्द का प्रयोग करके वाक्य पूर्ण कीजिए अभी मिर्च नहीं कुटी तपस्वी आश्रम में खल जगह बनाकर रह, रहते थे कुटी नंबर बे इसका रूप अग्नि के समान तो आपका खाल जगह उठाकर इधर रखिए सामान नंबर त्र राम के साथ लक्ष्मण और सीता भी वन में गए सप्ताह के सात दिन होते हैं नंबर चार घोड़ा और हस्ती सवारी के काम आते हैं महात्मा गांधी की गणना विश्व की महान हस्ती में होती है प्रश्न नंबर सात उदाहरण के अनुसार शब्दों के लिंग परिवर्तन करके उन शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए નંબર કવિ કવિત્રી આજ કે લોકપ્રિય હિન્દી કવિ સુમિત્રા નંદન પંત હે મીરાબાઈ કૃષ્ણ ભક્તિ શાખા કે પ્રમુખ કવિત્રી હે તેવી રીતના આપેલું છે નંબર બે ગુરુ તો ગુરુ ગુરુઆઈન ગુરુને પ્રસન્ન હોકર મુજે એક મંત્ર દિયા ગુરુઆઈન ને પ્રસન્ન હોકર મુજે એક મંત્ર દિયા नंबर त्रन लेखिका लेखक लेखिका एक नवल कथा लिख रही है लेखक नवल कथा लिख रहे हैं। नंबर चार विधवा विदुर, वह एक विधवा है वह एक विदुर है नंबर पांच बहुदिया भवदीप, बहु इस संबंध में बहुदिया आपको सूचना देगी पत्र के अंत में बहुदिया शब्द का प्रयोग होता है नंबर छ सम्राट सम्राजी वे यहाँ के सम्राट है वे यहाँ के सम्राग्नि है नंबर सा चौधराइन चौधरी चौधराइन पानी पी रही थी चौधरी पानी पी रहा था नंबर आठ भगवान भगवती उसकी पुकार सुनकर भगवान तुरंत आ गए भगवती के मंदिर की शोभा बड़ी प्यारी होती है प्रश्न नंबर आठ निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण ढूंढिए और उसके प्रकार लिखिए नंबर एक ओम चतुर लड़का है चतुर गुणवाचक नंबर बे श्याम बीस किलो आटा लाया बीस किलो परिमाणवाचक नंबर तरण सानिया बाजार से थोड़ी चीनी लाई थोड़ी परिमाणवाचक नंबर चार साहिल के पास दस रुपये है दस संख्यावाचक नंबर पाँच कुछ लड़के उद्यान में खेल रहे हैं कुछ परिमाणवाचक તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની નવી સ્વ અધ્યન સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે તો આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે